लोगो अपने परवरदिगार से डरो कि क़यामत का ज़ल्ज़ला एक हादसा अजीम है। ए मुखातिब, जिस दिन तू इसको देखेगा उस दिन ये हाल होगा कि तमाम दूध पिलाने वाली औरतें अपने बच्चों को भूल जाएंगी और तमाम हमल वालियों के हमल गिर पड़ेंगे और लोग तुझको मतवाले नजर आएंगे, मगर वो मतवाले नहीं होंगे बल्कि अजाब देखकर मदहोश हो रहे होंगे। बेशक अल्लाह का अजाब बड़ा सख्त अजाब है। और बाज लोग ऐसे